Hello friends, so I hope you all are doing really well. So let us continue with our discussion on material costing, right? I hope whatever you have studied so far, it is absolutely clear to you. One thing I would like to tell you guys that I can't do a lot of questions in these lectures, so I will recommend you guys practice a lot of questions through different books, through study material, through practice manuals, through last year practice papers, last year question papers, right? And if you face any kind of a problem anywhere in the question, just send a picture of that question to my email ID, right? So in the material costing, we have discussed a few topics. Number one, levels of inventory, right? Then we discussed about EOQ. Then in the last lecture, we discussed about stock out cost, right? Now, what we are going to do in this lecture is a small topic, that is ABC analysis. ABC analysis, right? See, if I talk about this topic, I won't say this topic will come as a practical problem in the exam. Very rare chance, 0.001% chance that this question will appear as a practical problem. But yes, this is very important from your theoretical point of view, from your theory point of view, right? क्योंकि इसमें एबीसी एनालिसिस में कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं है सच, राइट? बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू. दे कैन आस्क यू अ शॉर्ट नोट ऑन एबीसी एनालिसिस, राइट? बहुत बार इंस्टीट्यूट ने पूछा भी है और वो आगे भी पूछता रहेगा. सो एबीसी एनालिसिस फ्रॉम द थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू, इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? So you should be clear with the concept of ABC analysis, right? First understand this concept of ABC analysis, what I am giving you in this lecture, right? Then from any of the book, from the institute's material or any of the book that you have, any reference book that you have, just go through the matter, right? How you have to write in the exam, you have that you should go through the matter from any reference book, preferably the institute's material, ICAI material. Clear? Now, what is ABC analysis? Now, in your factory, you have this store where you keep your raw material, right? This is your raw material kept in the store. Now, what ABC analysis says? ABC analysis says that divide your store. It says divide your store into three parts. Right? This is part A, this is part B, and this is part C. Clear? He says divide your store into three parts. This is your store. Which store? Raw material store. Right? So he says, divide your store into three parts. Now you will see, this is your raw material. This is your raw material that you have kept in the store. Now I have divided your store into three parts. I have given A, B, and C. Now he says, in the department A, in the box A, what you have is, you have less number of items. Say 10% of the total items in your store. Right? But the value of these items, value of these items is very high. That is, the cost of these items is
वेरी हाई, से 70% ऑफ द टोटल वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री इन योर स्टोर। ध्यान से सुनना, वो कहते हैं नंबर ऑफ आइटम्स बहुत कम है, सिर्फ 10% है टोटल। अगर आपके स्टोर में 100 आइटम्स पड़ी हैं तो ए बॉक्स में सिर्फ 10 आइटम्स हैं, राइट। लेकिन उन 10 आइटम्स की जो वैल्यू है, जो कॉस्ट है, दैट इज वेरी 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 हाई, राइट। दिस मीन्स दीज आर द क्रिटिकल आइटम्स, दीज आर द मोस्ट वैल्यूएबल, मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम्स जो हमारे पास डिपार्टमेंट ए में है, क्लियर। अब आई डिपार्टमेंट बी की बारी। अब आप देखो कि यहाँ पे रॉ मटेरियल की सिर्फ 5 आइटम्स हैं, यहाँ पे मैंने थोड़ी बढ़ा दी आइटम्स। तो उसने कहा इसके कंपैरिजन में, ए के कंपैरिजन में थोड़ी सी नंबर ऑफ आइटम्स जो है दैट विल इंक्रीज से 20%। इसकी जो वैल्यू है दैट विल ऑल्सो बी अप्रॉक्सीमेटली 20%। ये सिर्फ एक अप्रॉक्सीमेशन है, 10-70-20-20, देर इज नो हार्ड फर्स्ट रूल, दिस इज जस्ट अप्रॉक्सीमेशन टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, राइट। तो कहता है जो बी है उसमें क्या है, ना बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू आइटम्स हैं, ना बहुत ज़्यादा लो वैल्यू आइटम्स हैं, क्लियर, एवरेज ही आइटम्स हैं। आपके अप्रॉक्सीमेटली 20% जो टोटल स्टॉक है स्टोर का, उसका 20% बी डिपार्टमेंट में है, जिनकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 20% है, क्लियर। अब आइटम्स क्या बची, 10% ए में आ गई, 20% बी में आ गई, यहाँ पे कितनी आ गई 10%, यहाँ पे आ गई 20%, अब बची कितनी 70%। तो यहाँ पर हो गया 70% ऑफ आइटम्स, आपकी मैक्सिमम आइटम्स जो ये हैं वो इस सी ब्लॉक में हैं, क्लियर। पर इनकी जो वैल्यू है दैट इज ओनली 10% ऑफ टोटल वैल्यू ऑफ आइटम्स। सो दैट मीन्स दीज आर नॉट वेरी वैल्यूएबल आइटम्स, इनकी हाई कॉस्ट आइटम्स नहीं है ये हमारे, राइट। तो अब कहने का मतलब क्या है ABC एनालिसिस का, वो कहता है कि हमारे स्टोर को 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दो ABC, राइट। हमारे पास 3 तरह की आइटम्स हैं, एक है बहुत ही हाई वैल्यू आइटम्स, राइट, एक है मॉडरेटली वैल्यू आइटम्स, एक है वेरी लो वैल्यू आइटम्स। जो तो हाई वैल्यू आइटम्स हैं उनकी क्वांटिटी हमारे पास कम होगी, जो मॉडरेटली वैल्यूड हैं उनकी क्वांटिटी हमारे पास मॉडरेट होगी, जो बहुत ही लो कॉस्ट लो वैल्यू आइटम्स हैं उनकी क्वांटिटी हमेशा स्टोर में ज़्यादा होगी, क्लियर है। तो ये ABC एनालिसिस है, ए इज द हाई वैल्यू आइटम्स, बी इज द मॉडरेटली वैल्यू आइटम्स, राइट, एंड सी इज द लो वैल्यू आइटम्स, क्लियर। अब अगर हम मटेरियल कॉस्टिंग की बात करें, कंट्रोल की बात करें, मटेरियल कंट्रोल की बात करूंगा, तो सबसे ज्यादा कंट्रोल किन आइटम्स पे चाहिए, ए पे चाहिए, बी पे चाहिए या सी पे चाहिए, हमें सबसे ज्यादा कंट्रोल, सबसे ज्यादा ध्यान किस आइटम्स पे देना होगा, ए पे, बी पे या सी पे? ऑब्वियसली हम सबसे ज़्यादा जो ध्यान देंगे वो हम ए आइटम्स पे देंगे, क्यों? सबसे ज़्यादा हम ध्यान किस पे देंगे, इन आइटम्स पे देंगे, क्योंकि ये जो आइटम्स हैं इनकी जो वैल्यू है दैट इज वेरी हाई, राइट। सो हेयर वी नीड स्ट्रिक्ट मटेरियल कंट्रोल, क्यों? अगर हमने ये आइटम ज़्यादा मंगवा ली तो हमारे स्टोर में पड़ी रहेगी, स्टोर में पड़ी अगर आइटम खराब हो गई तो हमारा लॉस बहुत हैवी होगा, बिकॉज दीज आर वेरी हाई वैल्यू आइटम्स, क्लियर है। अगर हमने कम मंगवाई तो भी हमारा लॉस है, तो हमें बहुत ही स्ट्रिक्ट मटेरियल कंट्रोल चाहिए इन ए कैटेगरी आइटम्स पर। नंबर ऑफ आइटम्स बहुत कम होंगी, अप्रॉक्सीमेटली 10% ऑफ द टोटल आइटम्स इन योर स्टोर, बट इनकी वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होगी, क्लियर है। अब आप अपनी एग्जाम्पल ले लो, आपके पेंसिल बॉक्स में कई तरह के पेन होंगे, एक पेन होगा पार्कर का जो कि होगा 300 रुपये वाला, राइट,
तो वो ऑब्वियसली आप एक या दो पेन ही रखोगे, फिर आएगा कोई 50 रुपये वाला पेन, वो आपके पास होंगे 4 से 5, फिर होंगे 5 से 10 रुपये वाला पेन, उसका आपके पास बहुत स्टॉक होगा, राइट? तो आप ज़्यादा ध्यान किसका रखोगे, जो 5 से 10 रुपये वाला पेन है या पार्कर वाला पेन है जो 300 रुपये वाला है? आप ऑब्वियसली 300 रुपये वाले पेन को ज़्यादा ध्यान से रखोगे कि वो गुम नहीं होना चाहिए। 5-10 रुपये वाला एक पेन गुम भी हो गया तो कोई इशू नहीं है, लेकिन 300 रुपये का पार्कर का पेन हमारा गुम नहीं होना चाहिए, तो आप उसके ऊपर स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखोगे रखोगे। सेम कॉन्सेप्ट मटेरियल में है, जो मटेरियल हमारा हाई वैल्यू का है उसके ऊपर हमें ज़्यादा कंट्रोल रखना है, जो मॉडरेट है उसके ऊपर मॉडरेट कंट्रोल, और जो हमारी लो वैल्यू आइटम्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा कंट्रोल की ज़रूरत नहीं है। ऑल दो वॉल्यूम उन आइटम्स का बहुत ज़्यादा है, लेकिन कंट्रोल उनके ऊपर चाहिए, ये नहीं कि चाहिए नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट कंट्रोल नहीं चाहिए क्योंकि उनकी वैल्यू बहुत मिनिमल है। क्लियर? सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ए बी सी एनालिसिस, दैट डिवाइड योर स्टोर इंटू 3 पार्ट्स, ए बी एंड सी। ए आइटम्स कॉन्स्टिट्यूट अप्रॉक्सीमेटली 10% ऑफ द टोटल आइटम्स इन योर स्टोर, बट दे कॉन्स्टिट्यूट 70% ऑफ द वैल्यू ऑफ दीज आइटम्स। दीज आर वेरी हाई वैल्यू आइटम्स, सो यू नीड टू हैव अ स्ट्रिक्ट कंट्रोल ऑन द कैटेगरी ए आइटम्स। कैटेगरी बी आइटम्स आर कंपेरेटिवली लेस इंपॉर्टेंट, दे कॉन्स्टिट्यूट 20% ऑफ द टोटल आइटम्स इन योर स्टोर, राइट? एंड द 20% ऑफ द टोटल वैल्यू ऑफ द आइटम्स लाइंग इन योर स्टोर। देन सी कैटेगरी इज द लीस्ट इंपॉर्टेंट, वेयर यू नीड टू हैव द लीस्ट मटीरियल कंट्रोल। ऑल दो दीज आइटम्स कॉन्स्टिट्यूट 70% ऑफ द टोटल आइटम्स इन योर स्टोर, बट दे आर नॉट वेरी हाई वैल्यू आइटम्स। क्लियर फ्रेंड्स? दिस इज अबाउट ए बी सी एनालिसिस। एक छोटा सा प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, वो भी करके एक बार देख लेते हैं क्या है उसमें। वो कहता है फ्रॉम द फॉलोइंग डिटेल्स ड्रॉ अ प्लान ऑफ ए बी सी सिलेक्टिव कंट्रोल। उसने आइटम्स दी हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 यूनिट्स दिए हैं, 7,000 यूनिट, 24,000 यूनिट, 1500, 600, 38,000, 40,000, और पर यूनिट कॉस्ट दी है हमें, राइट? तो हमें यह बताना है कि कौन सी आइटम हमारी ए स्टोर की है, कौन सी बी स्टोर की है, और कौन सी सी स्टोर की है। क्लियर है? समझ में आया? अब इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम आइटम्स लिखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10, 11 and 12, राइट? अब इनके आगे लिखेंगे यूनिट्स कितने, ये कितनी कितनी इनकी क्वांटिटी है हमारे स्टोर में, 7,000, 24,000, 1,500, राइट, 600, 38,000, 40,000, 60,000, राइट, 3,000, 300, 29,000, 11,500 and 4,100. See friends, regarding the questions, just send me an email with your email ID, right? Or you can write your email ID in the comment sections, right? I'll send you the questions of whatever chapters I have prepared. I will keep sending you the questions so that it's easy for you when you are doing it in the lecture, right? So this is the question. We have written down the items, we have written down the units, and now we will write down the unit cost, right? Now we'll write down unit cost. Now the unit cost is 5 rupees, 3 rupees, 10 rupees, 22 rupees, then 1.5, then you have 0.5, right, 0.2, clear, then you have 3.5, 8,
देन यू हैव 0.40, 7.10 एंड 6.20. सो दिस इज द कॉस्ट ऑफ वन यूनिट. नाउ यू कैन कैलकुलेट द टोटल कॉस्ट ऑफ मटीरियल. इफ वन यूनिट इज कॉस्टिंग 5 रुपीज, 7,000 यूनिट्स विल कॉस्ट 35,000 रुपीज. क्लियर? दिस कम्स टू 72,000, दिस कम्स टू 15,000, राइट? दिस कम्स टू 13,200. क्लियर? देन दिस कम्स टू 57,000, दिस कम्स टू 20,000, देन दिस कम्स टू 12,000. After that, this comes to 10,500, this comes to 2,400, right? 11,600, 81,650, 25,420. So the total cost of the material that is lying in your store is 3,55,770. Clear? Now we will calculate what is the percentage of total cost. Percentage of total cost. This comes to 9.84%. Then this comes to 20.24%. Then comes to 4.22%. Then you have 3.71. Then you have 16.02. Then you have 5.62. Then you have 3.37, 2.95, then you have 0.67, 3.26, this is 67, 3.26, 22.95 and 7.15. This will be your 100%, right? Now, if you analyze this part, percentage, what is the highest percentage value? 9, 24, 3, 16. This 22 is a very high percentage value. And you can see this is where the maximum investment has been done. 81,650 rupees. This is where the maximum investment is done. That means this is your high value item. This item number 11 is your high value item. Aur high value item ko hum kis mein place karenge? A box mein. To agar hum A ki baat karein, to main isko bolunga A mein. Uske baad 22% ke baad humare paas aaya 20%. राइट? इसके बाद 81,000 के पास हमारी इन्वेस्टमेंट है 72,000, तो हम इसको भी ए कैटेगरी में प्लेस कर देंगे. उसके बाद हमारे पास आ गई 16%, इसको भी हम ए कैटेगरी में प्लेस कर देंगे. क्यों? क्योंकि ये हमारी हाई वैल्यू आइटम्स हैं. नंबर ऑफ आइटम्स चाहे कम हो, लेकिन दीज आर द हाई वैल्यू आइटम्स, राइट? और जितनी हमारी हाई वैल्यू आइटम्स हैं, हमारी क्रिटिकल इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं, उनको हम किस बॉक्स में प्लेस करेंगे? ए बॉक्स में, राइट? अब मैंने इसमें क्राइटेरिया ले लिया. सी, देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल इन द एबीसी एनालिसिस. मैं यहां पर कहता हूं कि जितनी मेरी 50,000 से ऊपर की आइटम्स हैं वो मेरी ए कैटेगरी है, जितनी मेरी 15 से लेके 50,000 तक की आइटम्स हैं वो मेरी बी कैटेगरी है, और जितनी मेरी लेस देन 15,000 की आइटम्स हैं वो मेरी सी कैटेगरी है, राइट? सो अब अगर ए कैटेगरी देखें तो तीनों आइटम्स की जो कॉस्ट है वो मेरी 50 से ऊपर है. क्या कोई और आइटम है जिसकी कॉस्ट 50,000 से ऊपर है? नहीं है सर. तो अब आ जाएंगे हम बी कैटेगरी पे. तो बी कैटेगरी में मेरी कौन कौन सी आइटम्स आ जाएंगी? एक तो मेरी आ जाएगी आइटम नंबर 1 जिसकी कॉस्ट है 35,000. फिर मेरे पास आ जाएगी आइटम नंबर 3 जो है 15,000 एग्जैक्टली. फिर आइटम नंबर 6, राइट, 20,000. और उसके बाद आइटम नंबर 12, राइट? इसका मतलब क्या हुआ? जितनी बी कैटेगरी की आइटम्स हैं दोज आर कंपैरेटिवली लेस इंपॉर्टेंट एज कंपेयर टू ए आइटम्स, बट मोर इंपॉर्टेंट देन सी आइटम्स. क्लियर? अब सी आइटम्स में क्या बची? मेरी लो कॉस्ट आइटम्स. सी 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 सी. क्लियर?
दिस इज़ हाउ ए बी सी एनालिसिस इज डन. सी अगर मैं पार्टीशन की बात करूँ, अगर ये दिस अगर इस क्राइटेरिया की बात करूँ, देर इज़ नो हार्ड एंड फास्ट रूल रिगार्डिंग दिस क्राइटेरिया. दिस इज़ एब्सोल्यूटली योर परसेप्शन, राइट. इवन राइटिंग इन द एग्जाम्स, अगर कोई ऐसा आप एग्जाम्पल देना चाहते हो, इवन थ्रेटिकल पार्ट के साथ कोई भी आप एग्जाम्पल देना चाहते हो, तो दिस इज़ एब्सोल्यूटली योर डिस्क्रिशन. कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है. हर कंपनी में, हर फैक्ट्री में, हर प्रेमिसेस में वो अपने फॉर्मूलाज अडॉप्ट किए हुए हैं एबीसी एनालिसिस के, राइट. इम्पॉर्टेंस क्या है एबीसी एनालिसिस की? टू आइडेंटिफाई द हाई वैल्यू आइटम्स सो दैट अ स्ट्रिक्ट मटीरियल कंट्रोल कैन बी एक्सरसाइज ऑन दोज ए कैटेगरी आइटम्स. आप अपने पार्कर पेन का ज़्यादा ध्यान रखोगे रादर देन एक 5 से 10 रुपए वाले सस्ते पेन का. यही मेन फंडामेंटल कंपनी का है. उनको भी आइडेंटिफाई करना है कि हमारा हाई वैल्यू रॉ मटेरियल कौन सा है, सो दैट वी कैन कीप अ स्ट्रिक्ट मटेरियल कंट्रोल ऑन दैट हाई वैल्यू आइटम. क्लियर फ्रेंड्स? सो दिस इज हाउ द एबीसी एनालिसिस इज बीइंग डन. आई होप दिस इज क्लियर. इफ यू स्टिल हैव एनी क्वेरीज फ्रेंड्स, यू कैन ऑलवेज सेंड मी एन ईमेल, राइट. यू कैन ऑलवेज सेंड मी एन ईमेल एट ksjteaching@gmail.com. Clear? So that's all for this lecture, friends. And in the next lecture, we'll most probably be covering two points. That is, one is just-in-time inventory. Again, a very small topic. Right? And I'll try to cover one more topic, that is purchase price, calculation of purchase price, right? Purchase price calculation. So in the next lecture, we'll try to cover these two topics. Both are very small topics, nothing big in these two topics. So we'll try to cover these two topics, right? So that's all for this lecture, friends. Thank you so much.